भारताची फौजदारी न्यायप्रक्रिया जगातील सर्वात आधुनिक फौजदारी प्रक्रिया ठरेल असा विश्वास केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा यांनी व्यक्त केला आहे कलि चंदीगड इथं ई समन्स प्रणालीचं लोकार्पण करताना बोलत होते ई साक्ष न्याय सत्तू आणि न्यायश्रुती ॲपचं उद्घाटनही त्यांनी केलं तीन नवे फौजदारी कायदे भारताच्या जनतेसाठी असल्याचं आपण अभिमानानं सांगू इच्छितो असं गृहमंत्री म्हणाले न्यायव्यवस्थेत मोठं परिवर्तन करण्यात आल्याचं सांगून तीन नव्या फौजदारी कायद्यांमुळे मोठा लाभ होणार असल्याचं ते म्हणाले सीआरपीएस सीआरपीसी की जगह बीएनएस आईपीसी IP की, की जगह बीएनएसएस और इंडियन एविडेंस एक्ट की जगह भारतीय साक्ष्य अधिनियम BSA को लागू करने का काम हुआ है प्रधानमंत्री जी ने लाल किले की प्राचीर से कहा था जो पंच प्रण लेने का मंत्र दिया था उसमें एक प्रण था गुलामी की सभी निशानियों को समाप्त कोई आजाद देश कैसे आजाद माना जाता है जब उसका क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम ही जब देश गुलाम हो तब की किसी और देश की संसद ने पारित किया है मैं गर्व से कह सकता हूँ बीएनएस BNS, बीएनएसएस और बीएसए तीनों हमारे लोगों के चुने हुए प्रतिनिधियों ने भारत की संसद में और भारत के लोगों के लिए बनाए हुए कानून है इसमें भारत की मिट्टी की सुगंध है और हमारा न्याय का संस्कार इस कानूनों में दंड का कोई प्रावधान नहीं है ये पूरे कानूनों का उद्देश्य लोगों को न्याय मिले